अगर आपकी हार्ड डिस्क से टिक टिक की आवाज आ रही है तो सावधान हो जाइए, आपका कीमती डेटा खतरे में हो सकता है। बहुत लोग इस आवाज को नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन यह हार्ड डिस्क के अंदर गंभीर खराबी का संकेत हो सकता है। जब हार्ड डिस्क का रीड राइट हेड सही से काम नहीं करता तो डिस्क बार बार डेटा पढ़ने की कोशिश करती है और तभी आती है टिक टिक की आवाज। इस समय सबसे बड़ी गलती है बार बार कंप्यूटर चालू करना। इससे डिस्क प्लेट खराब हो सकती है और डेटा हमेशा के लिए खत्म हो सकता है। अगर हार्ड डिस्क से क्लिक की आवाज आ रही है तो उसे तुरंत बंद करें और प्रोफेशनल डेटा रिकवरी एक्सपर्ट से जांच करवाएं। सही तकनीक से आपका डेटा वापस मिल सकता है।